और दोस्तों, मेरा नाम मनीष निगम है। आज की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक नई मेडिसिन लेकर आए हैं जो कि बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जैसा कि आपको पता होता है, जैसे मान लो मौसम चेंज होता है। मौसम चेंज होने के कारण बच्चों में सर्दी, जुकाम, खांसी, एलर्जी जनरली ये सब लगा रहता है। तो उसके लिए एक रामबाण इलाज लेकर आया हूँ। ये बहुत ही अच्छा सिरप है जो कि सिप्ला कंपनी ने बनाया है। सिप्ला कंपनी के बारे में आप जानते ही होंगे। सिप्ला कंपनी भारत के टॉप 10 कंपनी में से एक मानी जाती है। इसके प्रोडक्ट एंड मेडिसिन बहुत ही अच्छे होते हैं। दोस्तों, ये कोई रिस्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ओनली फॉर नॉलेज एंड पर्पस के हिसाब से है। ये सिर्फ छोटी मोटी जानकारी देने के लिए वीडियो बनाई है। कोई भी दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, इस दवाई का नाम है मॉन्टेयर एलसी किड। किड से आपको पता चल रहा होगा ये बच्चों की दवाई है, ठीक है। इसमें फार्मूलेशन की बात करूँ तो इसमें फार्मूलेशन आप इसमें मोन्टिलोकास्ट, सोडियम और लीवोसेट्राजिन। दोस्तों, मोन्टिलोकास्ट और लीवोसेट्राजिन जो एक एंटी एलर्जिक ड्रग होती है जो कि बच्चों के लिए इसमें कम डोजेस में बनाई जाती है। 8 ml का पैक है और इसकी MRP की बात करूँ तो 115 रुपये 2 साल की एक्सपायरी के साथ आपको मिल जाता है। ये आप इसका देख सकते हैं। हाँ, लेकिन दोस्तों, ये वीडियो जो मैंने बनाई है वो सिर्फ ओनली नॉलेज पर्पज़ के हिसाब से है। और ये दवाई लेने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछें। और मैं इसकी ये किस एज में काम आती है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये मॉन्टेयर एलसी किड 1 से लेकर 5 साल तक के बच्चे इसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो इसकी डोजेज़ है वो बिल्कुल सटीक नहीं है। इसलिए मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ, ये दवाई जो है बहुत ही फ़ायदेमंद है, लेकिन अपने डॉक्टर के बिना कोई भी दवाई ना लें, क्योंकि इसकी सही डोज जो है एक डॉक्टर ही बता सकता है। बस मैं इतना बता सकता हूँ, ये काफ़ी अच्छी दवाई है बच्चों के लिए। और ये एलर्जी, जुकाम, खांसी, नोज़ बहने में काफ़ी मदद करती है। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।